وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اچھی بات کرے یا خاموشی اختیار کرے. اور دوسرا حصہ ہے کہ جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ ہمسائے کی عزت کرے. اور تیسرا حصہ یہ ہے کہ جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ مہمان کی عزت کرے. تو پہلے حصے کی وضاحت گزشتہ درس میں ہو چکی ہے، آج دوسرے حصے کی وضاحت ہوگی کہ جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ ہمسائے کی عزت کرے. ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی دیا ہے. سورہ النساء میں اللہ نے فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ. اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، والدین کے ساتھ احسان کرو، قریبی رشتہ داروں کے ساتھ احسان کرو، یتیموں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ احسان کرو، اور وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى رشتے دار ہمسائے کے ساتھ، وَالْجَارِ الْجُنُبِ اجنبی ہمسائے کے ساتھ، وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ اور عارضی ہمسائے کے ساتھ، وَابْنِ السَّبِيلِ اور مسافر کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو. تو اس آیت میں رشتے داروں کی تین قسمیں بیان کی ہیں اللہ تعالیٰ نے، اور تینوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا ہے. وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى، پہلا جو ہمسایا ہے وہ رشتے دار بھی ہے اور ہمسایا بھی، رشتے دار بھی ہے اور ہمسایا بھی، اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا. اور دوسرے نمبر پر وَالْجَارِ الْجُنُبِ، ہمسایا جو ہے اگر رشتے دار نہیں ہے اجنبی ہمسایا، اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا. اور تیسری قسم ہے وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ، عارضی ہمسایا. عارضی ہمسایا سے مراد کیا ہے؟ آپ نماز پڑھنے آئے ہیں، آپ کے ساتھ نماز پڑھنے والا یہ آپ کا عارضی ہمسایا ہے، اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا. آپ گاڑی میں سفر کر رہے ہیں، بس میں سفر کر رہے ہیں، ریل میں سفر کر رہے ہیں، ہوائی جہاز میں سفر کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ والی سیٹ پر جو بیٹھا ہوا ہے، آپ کے ساتھ جو گاڑی میں سوار ہے وہ آپ کے ہمسائے ہیں، عارضی ہمسائے ہیں، ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا ہے. آپ تھوڑے سے وقت میں اپنے اخلاق کے ساتھ، کردار کے ساتھ ان کو اپنے قریب بھی کر سکتے ہیں، اور بد اخلاقی کے ساتھ، بد زبانی کے ساتھ آپ ان کو اپنے سے دور بھی کر سکتے ہیں. مجھے واقعہ یاد آ گیا، ہندوستان میں دو میاں بیوی مسلمان تھے، مصر کے رہنے والے، سفر کر رہے تھے ٹرین میں، ان کے ساتھ ایک یہودی بیٹھا ہوا، یہودی عالم. تو یہ جو میاں بیوی تھی ان کے پاس نا کھانے کا کچھ سامان تھا، جب کھانے کا وقت ہوا نا تو انہوں نے وہ کھانا نکالا، اور اپنے ساتھی جو ہمسایا تھا، عارضی ہمسایا تھا جو یہودی تھا، اسے بھی اپنے ساتھ دعوت دی کھانے. بڑا حیران ہوا کہ ہمارے یہاں تو ایسا نہیں ہوتا، اور انہوں نے اسے نہ صرف دعوت دی بلکہ اس کو ساتھ بٹھا کر کھلایا. وہ بڑا متاثر ہوا، کہنے لگا کہ ہمارے تو وہاں
आसान है, हमारा भी आता है ना अमेरिकन सिस्टम। अमेरिकन सिस्टम क्या है कि हर बंदा अपने अपने पदों का है। उसने हैरान होकर पूछा कि उसने कहा हम मुसलमान हैं जो दो दुनिया में भी थे, और इस्लाम ने हमें ये तालीम दी है कि जो आजी हम साया बना है ना उसके साथ भी अच्छा सलूक। मुझे भी फिर कुरान पढ़ना चाहिए। उसने कुरान लिया, कुरान पढ़ा और फिर वो इस्लाम उसने कबूल किया। और फिर वो जो यहूदी था मोहम्मद असद उसका नाम, और उसने फिर किताब लिखी है रोड टू मक्का। जब पाकिस्तान बना था, पाकिस्तान जब बना था, ये पाकिस्तान बनने से पहले की बात, तो वो पाकिस्तान आ गया और मुस्तके पाकिस्तान में उसने रह जाएगी, और कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह ने उसको वो कमेटी का चेयरमैन बनाया था जिसने पाकिस्तान के अंदर इस्लाम का नफाज के लिए कवानीन मुरतब कर दिए। दोबारा ये मुसलमान कैसे हुआ? वो एक आजी तौर पर जो उसके हमसाये बने थे उन्होंने उसके साथ अच्छा सलूक किया और ये उसके मुसलमान होने का सबब। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं है, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं है, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं है। कीला मन या सहाबा कहने लगे अल्लाह के नबी कौन? फरमाया अल्लज़ी ला यअमनु जारहु फवाहिकहु, वो शख्स मोमिन नहीं है। तीन बार कसम उठाकर अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं वो शख्स मोमिन नहीं है जिसकी शरारतों से उसके हमसाये महफूज ना, वो मोमिन नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, वो ज़ात की कसम जिसके हाथ में मोहब्बत की जान, वो शख्स मोमिन नहीं है जब तक जो चीज अपने लिए पसंद करता है वो अपने हमसाये के लिए पसंद करता है। यानी मोमिन बनना है तो जो अपने लिए पसंद करते हो वही अपने हमसाये के लिए पसंद करते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो शख्स मोमिन नहीं है जो खुद को पेट भरकर खाना खाता है और उसका हमसाया भूखा सोता है, वो मोमिन नहीं है। हमें पता ही नहीं है लाहौर के अंदर अक्सर ऐसे इलाके हैं कि साथ वाले हमसाये में कैसे लोग हैं, किस तरह के लोग हैं, उनके हालात कैसे हैं, पता ही नहीं। तो अल्लाह नबी क्या फरमाते हैं, वो मोमिन नहीं है। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा तबख्ता मरकतन फअक्सर माहा व तआला तीन, आपने फरमाया वो जब घर में सालन पकाओ ना तो उसका शोरबा ज्यादा कर दिया और उस शोर में जैसे अपने हमसायों के घर भी सालन में जा करो। हमारे घर में सालन जो बचता है वो हम फ्रिज में रखते हैं, दो तीन दिन बाद फिर हांडी में निकाल। अल्लाह ने तौफीक दी है तो हमसायों के घर घर में काम करने वाली जो आती है वो बेचारी दस घरों के में काम करती है, क्योंकि आप देते कितने हैं सारे 1500 दे रहा है, कोई 1000 रुपया दे रहा है, तो इस दौर के अंदर वो 8-10 घरों में काम करेगी तो उसके घर के अखराजात पूरे होंगे। आपके घर में जो सालन बचता है उसको बेचारी को दे दे, वो घर में जाकर कैसे बच्चों के लिए पकाएगी, तो वो मेहनत करेगी या घर में खाना पकाएगी, तो घर से बचा हुआ खाना उसको दे। तो हमसायों के साथ अच्छा सलूक करने की ताकीद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा ज़ाल जिब्रील यूसी, जिब्रील जब भी मेरे पास आते ना मुझे ये वसीयत करते थे कि हमसाये के साथ अच्छा सलूक करना है, हत्ता ज़नन तो यहां तक कि मैंने गुमान कर लिया, यकीन कर लिया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसाये को वारिस ही बता दे। इतना ज्यादा तरकीब करते थे जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सबसे ना वुज़ू कर लेते थे तो सहाबा आपके जो वुज़ू करने से जो पानी नीचे आप हो रहा था वो
उसको अपने हाथों में ले लेकर कुछ पी रहा था, कोई अपने जिस्म पर डाल रहा था, पानी नीचे गिरने नहीं दे रहे थे। तो आपने पूछा है मेरे साहब ऐसा क्यों करते हैं? तो कह दिया अल्लाह के नबी आपके साथ मोहब्बत की वजह से। आप फरमाया जो शख्स ये पसंद करता है कि वो अल्लाह से मोहब्बत करे और उसके रसूल से मोहब्बत करे और अल्लाह और उसका रसूल उससे मोहब्बत करे, उसे फिर ये तीन काम करने चाहिए। जब वो बात करे तो सच बोले। ये है मोहब्बत, रसूल से मोहब्बत करने का तरीका, और अल्लाह उसके रसूल फिर उस बंदे से मोहब्बत करेंगे। पहले नंबर पर आप सच बोले। नंबर दो, जब उसके पास अमानत रखी जाए तो उसको अदा करे, खयानत न करे। और तीसरे नंबर पर आपने फरमाया कि वो हमसाये के साथ अच्छा सलूक करे। जो हमसाये के साथ अच्छा सलूक करेगा वो शख्स ऐसा है जो अल्लाह से मोहब्बत करता है, उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह उसका रसूल उससे मोहब्बत करता है। हिंदुस्तान का ये इंग्लिस्तान के अंदर, इंग्लैंड के अंदर दो हमसाये थे, दोनों ईसाई थे और आपस में लड़ते रहते थे, झगड़ा रहता था। वजह क्या थी? एक ही घर में दरख्त और उस दरख्त के पत्ते दूसरे के घर में गिरते थे। वो कहता था ये इसको ना जो हमारे घर में दरख्त कैसा था उसको कटवा दो, हमारे घर में तो ये आए वो बयाना वो जो कान पड़ता है ये ना पड़े, लेकर वो नहीं काटता। जिसके घर में दरख्त था ना उसने वो काम बेच दिया और उससे खरीदने वाले मुसलमान थे। उसे जब पता चला ना कि इन हमसायों की आपस में लड़ाई रहती थी, झगड़ा रहता था और ये घर में जो दरख्त है ना ये वजह तनाजा थी, तो उसने क्या किया, उसने पहले दिन ही आकर वो दरख्त कटवा दिया कि इससे हमसाये को तकलीफ होती है तो मैं दरख्त नहीं कटवा। हमसाये को पता था कि नेक हमसाया है, उसने देखा कि दरख्त है, उसने पूछा भाई दरख्त, मुझे पता चला कि तुम्हें इससे तकलीफ होती है, तुम्हारे घर में पत्ते गिरते हैं, तुम्हारे घर में कान पड़ता है, तो मैंने इसको कटवा दिया। इसलिए कि इस्लाम हमें हमसाये के साथ अच्छा सलूक करने की ताकीद करता है। वो शख्स इतना मुतासर हुआ, उसने कहा मुझे भी बताओ इस्लाम की तालीमात क्या है। उसे भी कुरान तर्जुमे वाला दिया गया, उसने पढ़ा, अल्लाह ने उसको इस्लाम की तौफीक दी। तो अच्छा सलूक करके आप किसी को अपने करीब भी कर सकते हैं और अपने से दूर भी कर सकते हैं, उसे मुसलमान भी बना सकते हैं। आखिरी बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खुश किस्मत इंसान वो है जिसके पास चार चीजें हो और बद किस्मत इंसान वो है जिसके पास चार चीजें। खुश किस्मत इंसान आपने मजलिस के जिसकी बीवी अच्छी है, मरा कुछ सादी अल्लाह ने बीवी दी है, नेक भी है। और दूसरे नंबर पर फरमाया पर जारुस्तानी नेक हमसाया, जिसको हमसाए अच्छे मिल गए वो खुश किस्मत इंसान है। और फिर फरमाया कि बेहतरीन सवारी और नंबर चार अच्छा घर, खुला घर। अब इससे एक सवारी से मुराद ये नहीं है कि बहुत बड़ी गाड़ी, करोड़ों की गाड़ी, वो तो फिर वो खुश किस्मत रहेगा। कोई भी साइकिल है, मोटरसाइकिल है और इसी तरह गाड़ी है तो वो अच्छी हालत में है, बार बार तंग नहीं करती, परेशान नहीं करती। खुले घर से मुराद यह है कि दूसरा मेहमान भी आ जाए तो कोई घर में मसला। और आखिर में बदकिस्मत इंसान वो है जिसके पास चार नंबर एक बुरी बीवी, बीवी मिली है लेकिन हर वक्त लड़ाई है, परेशानी। नंबर दो जासूस बुरे हमसाये, हमसाये जो है मगर आए तो लड़ाई है, घर का कूड़ा मिलकर हमसाये के दरवाजे के। और तीसरे नंबर पर सवारी तो है लेकिन बुरी सवारी, बार बार पंचर हो रहा है, बार बार जो है ना वो खराब हो रही है, बार बार मिस्त्री के पास जाना पड़ रहा है और घर तो है मगर तंग कर। ये बदकिस्मत इंसान।
خوش قسمت انسان کو ہے جس کو بیوی اچھی ملی، ہمسائے اچھے ملے، اللہ نے گاڑی اچھی دی، اللہ نے گھر بھی اچھا، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی خوش قسمت انسان بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.